दोस्तों, सर्दियों का मौसम आ गया है और ऐसे में यदि आपके बच्चे को सर्दी खांसी बार बार हो रही है तो आपको एक सबसे अच्छा ऑप्शन मैं बताता हूँ। ये सिरप है कफनिक डीसी। इसके अंदर की ऐसी औषधियां हैं जो बच्चे की बॉडी में कफ को बैलेंस करती हैं और बच्चे की सर्दी खांसी में इमीडिएट आराम देती हैं। यदि आपके बच्चे को भी सर्दी खांसी है तो आप अपने बच्चे को ये कफनिक डीसी सिरप दे सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो हनी है, यष्टि मधु है, तुलसी, वासा, त्रिकटु ऐसी ऐसी उत्तम आयुर्वेदिक औषधियां हैं जो कि बच्चे की एलर्जी को खत्म करती हैं, उसकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती हैं और उसके सर्दी खांसी में तुरंत आराम देती है। तो आप भी अपने बच्चे को ये कफनिक डीसी सिरप दे सकते हैं। यह मैंने अमेजोन पर भी उपलब्ध करवाई है। इसके अलावा आप ये हमारे यहाँ से भी डायरेक्ट हमको व्हाट्सएप पर मैसेज करके हमारे यहाँ से डायरेक्ट परचेस कर सकते हैं। जय हिंद।